अरे दादा ते क्या करते? अरे बाबू तहार दवाई से तो हम कच्चाई गए सुई करायो एको नहीं फायदा है। अब जाए तो वही ठेके दारू पिए वही समाज ठिकाई भैया। जरूर नहीं ठिकाई। अरे ठिकाई बाबू वही ठिकाई। जरूर बताइए। अरे नाही बाबू ना परेशान करो। भाई पर बांधे तब खतिया वैसे ना है, टेंशन ना लिए। हाँ चल तो हम दवाई करवा के लेकर चल चल बढ़िया से चल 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 बैठाओ गाड़ी पर बैठ। बैठ रुक गया बैठ गाड़ी पर बैठ। बात कहाँ गए हो? ये जा रहे दारू पी के खाती मिटावे। हाँ इनके कोनो ऐसे इंजेक्शन दे दियो कि इनके खसिया छिकाई जाए। ये जा रहे वो भटकिया बताओ देख दो तो इनके क्या दिक्कत है। हाँ ठीक है इन्हें तो सुई लगाओ पड़ी। कौन सुई हुआ है? अरे वो खांसी वाला बहुत जबरदस्त सुई है। खांसी है ना हाँ जब लगी तब इनके शरीर लगा दे डॉक्टर। ठीक है मुँह खोलो इनके मुँह खोली। हाँ अरे डॉक्टर लेकिन खोल दे तो अब खांसी है और कोई जैसे सुइयां लगा उतरे टंटन हो जाए परेशान ना हो। तो इन जिम्मेदार हो जो हम खोले तो खोली था। हाँ हाँ खोलो खोलो लियो। देखो भाग गए अब वो क्या भागा कौन पैसे हां ना देखो कलवा ये डॉक्टर की कर रहा है शादी का देखवा निकलता क्या पकड़ो लेके अब तो किराए का दारू ये है ना। हां तो मनबो नहीं दरिया पी के रहबो। हां मैं तो डॉक्टर के लगे लेके गया ना तू आओ दारू पिया चल यहाँ रुक तेरे मुंह बांध। अरे हमारे खतिया ठीक हो गया है ना ले जाओ। नहीं नहीं डॉक्टर के नहीं जाओ नहीं जाओ। अरे चलो कैसे ने अपने मन क्या होगा चल चल अच्छी पकड़ के ला है अच्छी डॉक्टर साहब कौन खुलवा जिन्ना था ये लाता है कहाँ गए हो? हाँ भैया ये देखो पीता पकड़ के ला हम आपकी दिक्कत ना चलो अच्छी बढ़िया पीरा वाले के गाड़ी में ऐसे तो झुको नहीं आया। हाँ सुइया एकदम तैयार है एकदम। हाँ तो ऐसे झुको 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 तू लगाओ सुइया लगाओ लगाओ तो अब तो काम हो ना खुलवाए उनके यार अच्छे हमारा कौन गलती है आपसे क्या डालता है वो अपना से मार दिया 100% रहेंगे ये सिखाने के लिए मैं लागत है जैसे कि ना और वाला जैसा बनवाने तो ठीक है। हां ये पता है बहुत सिखाई क्या है जो क्या करते ये देखो यहां पे तबियत की अच्छा है ये पानी दरिया तहु पीबे। अरे हम पिए दारू। हां अच्छा no, no, no.